आपको दिखा देते हैं आंडू बकरे। ये वैसे होते तो छोटे हैं लंबाई में, और जो दोस्त वीडियो देखते हैं ना, वीडियो में कुछ और होता है, इधर फिर कुछ और होता है। ये आपको दिखा देते हैं। आप हमारे चैनल यूट्यूब को जो है ना, एम काशिफ गोट फार्म को सर्च करके सब्सक्राइब कर लो, तो इस तरह की आपको बहुत अच्छी वीडियो देंगे। लंबाई आप चेक कर लें, इधर माथा से लगा रहे हैं। ये 46 इंच हो रहा है इसकी जो है ना लंबाई। दांतों में 2 दांत पकड़ा है, ये आप चेक कर सकते हैं। आप ये पता नहीं इसकी 37 हो रही है लंबाई में। ये आपको सारों बकरों का आपको चेक करके दिखा देते हैं, प्रमोशन के साथ ही आपको रेट भी बता देते हैं। ये आपको जो है ना 75,000 का ये आपको लगा देगा। फाइनल प्राइस में आप स्क्रीनशॉट लेके भेज तो आपको जो है ना ये बकरा 75,000 का लगा देंगे। ये देखो विशाल ब्रेक का भजन इसका देखा है, इसका जो है ना 51 आ रहा है, 51 इंच जो है ना 36 लंबाई में आ रहा है। लंबाई में 51 और चौड़ाई में जो है ना इसका 51 इंच आ रहा है। ये भी देख लो आप। आपको ये फ़ी पुट्ठा फ़ी जानवर आपको जो है ना एक ही रेट बता देते हैं। आपको फ़ी जानवर 65,000 के पुट्ठे में आपको लगा देंगे। आप दोबारा से वीडियो को चेक कर लें। वीडियो के एंड में आपने जाना है, वीडियो नंबर ये 2 है। आंडू बकरे हैं ये सारे, ये आप दोबारा चेक कर सकते हैं। ये देखो माशाल्लाह, पहली वीडियो में खसी बकरे थे, इसमें जो है ना आंडू बकरे हैं। आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें। फेसबुक पर पेज भी है, एम काशिफ गोट फार्म जो है ना यूट्यूब पर चैनल है, आप उसको सब्सक्राइब लाइक शेयर आप कर दें। ये देखें माशाल्लाह मुनासिब प्राइस है, आपको इससे भी और अच्छी अच्छी वीडियो देंगे।